काली कार फंसी है। हाँ वीगो है। पानी में डूबा हुआ दफ्तर। लोगों की बाइक बंद हो गई है पानी की वजह से, और वो धक्के देकर ले जा रहे हैं अपने बाइक्स को। पूरे देखें जुलूस के जुलूस, हर तरफ लोग बेचारे परेशान हैं। इक्का दुक्का गाड़ियाँ जो हैं, स्कूटर्स जो हैं वो स्टार्ट में चल रही हैं, वरना लोगों का जो है ना हाल बहुत बुरा है। वो देखें आगे एक साहब जो है ना अपनी स्कूटर को पटक कर उससे पानी निकालने की कोशिश कर रहे हैं, और पानी अगर निकल गया तो शायद स्टार्ट हो जाए वो। बाकी जो है ये सामने से एक स्कूटर गुज़र रहा है जो स्टार्ट है माशाल्लाह। वरना ज़्यादातर का हाल ये है कि वो अपने मोटरसाइकिल को धक्के देकर ले जा रहे हैं। और ये हमारे सामने जो है ना इलेक्शन बिल्डिंग है, और उससे बिल्कुल अपोजिट साइड पे जो है वो प्रेस क्लब है, और ये हमारा दफ्तर है CMA का। और अब है से